नमस्ते, मैं सचिन गोयल आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube चैनल जयपुर द पिंक सिटी पर। खर्राटे मारने वाला व्यक्ति न तो स्वयं ही आराम से सोता है, बल्कि दूसरों को भी इससे बहुत तकलीफ होती है। और खर्राटे मारने वाले व्यक्ति के लिए यह स्वास्थ्य के लिए हानिकारक रोग है। गले की मांसपेशियों की कमजोरी, जबड़े की मांसपेशियों में तनाव, नाक में रुकावट आदि खर्राटों के मुख्य कारण हैं। आइए अब जानते हैं खर्राटों के लिए कुछ सरल घरेलू उपचार। आप ये घरेलू उपचार हमारी वेबसाइट jaipurthepinkcity.com से हिंदी में प्रिंट भी कर सकते हैं। एक गिलास हल्के गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाइए। इसे रोजाना रात को सोने के पहले पीना चाहिए। इससे कुछ ही दिनों में खर्राटों का रोग ठीक हो जाता है। 1 गिलास गर्म दूध में 1 बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर मिला लीजिए। इसे रोजाना रात को सोने के पहले पीना चाहिए। इससे गले और जबड़े की मांसपेशियां स्वस्थ होकर खर्राटों का रोग बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है। 1 कप उबलता हुआ पानी लीजिए और इसमें 10 पुदीने की पत्तियां डालकर ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। जब यह पानी पीने लायक गर्म रह जाए तब इसे छानकर या बिना छाने ही पीना चाहिए। इससे कुछ ही दिनों में खर्राटों का रोग ठीक हो जाता है। तो ये थे खर्राटों के लिए कुछ सरल घरेलू उपचार। ऐसे ही सरल घरेलू उपचार जानने के लिए आज ही हमारे YouTube चैनल जयपुर द पिंक सिटी को सब्सक्राइब कीजिए।